आज हम बनाने जा रहे हैं सिर्फ आलू से बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता दोस्तों। सबसे पहले हमने आलू का मिश्रण तैयार कर लिया है। फिर हमने इसमें 2 चम्मच मैदा लिया है। हमने इसमें नमक, काली मिर्च पाउडर, चिली फ्लेक्स, हरा धनिया लिया है दोस्तों। और हमने इसमें थोड़ा-सा हमने ऑयल डाला है 1-2 चम्मच दोस्तों। फिर इसके बाद हमने इस मिश्रण को तैयार कर लिया है और इसका अपने डो तैयार कर लिया है दोस्तों। हमने इसे छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं दोस्तों बराबर मात्रा में, और हमने इसे एक फोर्क की मदद से इसको प्रेस कर लिया है दोस्तों। प्रेस करने के बाद हमने ऑयल गरम किया है और ऑयल गरम करके हमने इनको एक-एक पीस करके अपना सारा तल लिया है दोस्तों। तलने के बाद ये देखिए दोस्तों, हमने इनको अच्छे से उलट-पलट लिया है और ये बहुत ही खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ आलू से बनाया है दोस्तों, और इसे हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। फ्राई करने के बाद ये देखिए दोस्तों, हमने इसे सॉस के साथ तैयार कर लिया है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना।